65 talks about secondary evidence of ordinary document. जो हमारा conventional document है, तो फिर से बात आती है, evidence is divided into two parts, primary evidence and secondary evidence. Primary evidence होता है, जब हम original document ही court के सामने produce कर देते हैं, that is primary evidence. उसमें question mark ही नहीं होता, जो आपने original document ही produce कर दिया court के सामने, then it is assumed to be true. तो जो declaration है 60 में वो कहता है कि oral evidence भी अगर आप दे रहे हैं तो direct होना चाहिए. Indirect evidence oral allowed नहीं. So what is the meaning of direct evidence? Direct evidence means it states that if a person is saying that I have seen it, then the person who should be in the witness box should be the same person who has seen it. He cannot say कि मैंने फला ने बताया कि उसने देखा है. Then it is not direct evidence, it is indirect evidence. Direct evidence means the person who is claiming to have seen is entering into witness box and stating that I have seen it, or I have heard it, or I have smelt it, or I have perceived it with my any other senses. So that is called direct evidence. And the declaration is that there should be always a primary direct. If it's an oral document, oral statement, then it should be direct evidence. And if it's a documentary evidence, it should be proved by primary evidence, not by secondary evidence. But 65 kehta hai ki kin conditions mein secondary evidence is admissible in the court. Bahut sari aisi conditions hain jahan par primary evidence available nahi hai, ya primary evidence samne wale ke possession mein hai. I cannot produce it. Primary evidence इतना बल्की है कि कोर्ट में लाया नहीं जा सकता. मान लीजिए प्राइमरी एविडेंस कोई प्राचीन मूर्ति है, उसको आप ला नहीं सकते कोर्ट में. तो उसकी फोटोग्राफ इज अ सेकेंडरी एविडेंस विच यू कैन प्रोड्यूस इन द कोर्ट. इन दोज कंडीशंस जहां पर प्राइमरी एविडेंस इज इम्पॉसिबल टू ब्रिंग इन द कोर्ट, सेक्शन 65 एन्यूमरेट्स दोज कंडीशंस जहां पर सेकेंडरी एविडेंस इज एडमिसिबल बाय द कोर्ट, प्रोवाइडेड यू कैन प्रूव दैट व्हाई प्राइमरी एविडेंस कैन नॉट बी प्रोड्यूस्ड. Or even in a condition where a primary evidence is lost and destroyed, जैसे मुंबई में 2005 में बहुत ज़्यादा पानी भर गया था, बहुत सारे document destroy हो गए, तो उनका अगर कोई computerized digital form था या उनका कोई second copy available थी, तो वो secondary evidence, because under the condition that it's lost and destroyed, the primary is lost and destroyed, and through an FIR it is proved that this is lost and destroyed, then secondary evidence becomes admissible. ये मैंने आपको conventional evidence prove करने का तरीका बताया, जो 59 से 65 तक आप देखते हैं. और 65 का secondary evidence prove करने के लिए section 66 का notice देना ज़रूरी होता है. अगर आपने section 66 का notice नहीं दिया है, तो आप 65 का secondary evidence prove नहीं कर सकते और court आपको allow नहीं करता है. अब इस 65 और 66 के बीच में ऐड किया गया 65A और 65B. तो ये क्या कहता है? 65A मेक्स अ डिक्लेरेशन. एक लाइन का सेक्शन है. वो डिक्लेरेशन करता है कि अगर इलेक्ट्रॉनिक डॉक्यूमेंट कोर्ट के सामने प्रूव करना है, तो उसे प्रूव करने का मेथड सेक्शन 65 के अनुसार ही हो सकता है. दैट्स इट. दिस इज द ओनली डिक्लेरेशन अंडर सेक्शन 65A. वन लाइन डिक्लेरेशन दैट इन केस एनीबॉडी वांट्स टू प्रोड्यूस एंड प्रूव इलेक्ट्रॉनिक डॉक्यूमेंट, then it must be in compliance with section 65B. So after this declaration, one goes to section 65B. 65B is a long section. It's almost 2 pages long section. And most of the lawyers, including judges and magistrates, have confessed before me that by the time they come to the last line, they've forgotten the first line.
इतना कॉम्प्लिकेटेड, इतना वो घुमा फिरा के लिखा गया है कि आधी बात तो उसमें समझ ही में नहीं आती कि क्या है क्या. और इसी वजह से हमारे प्रिय सुतावने जी और गोयल जी ने मुझे यहाँ पर कहा कि 65B पर ही बात करनी है. तो 65B को बाइफोकेट कीजिए पांच हिस्से में. देर आर फाइव सब सेक्शंस इन 65B एंड वन एक्सप्लेनेशन एट द एंड. इट्स ऑलमोस्ट टू पेजेस लॉन्ग सेक्शन. सो फाइव सब सेक्शंस एंड वन एक्सप्लेनेशन. सो वील एग्जामिन वन बाय वन. सबसेक्शन वन ऑफ 65B सेज दैट, बहुत लंबा पैराग्राफ है, मैं आपको क्रक्स बता रहा हूं, सामान्य शब्दों में इजिली समझ में आए. इट सेज दैट इफ द इलेक्ट्रॉनिक डॉक्यूमेंट is in compliance of subsection 2, अगर subsection 2 की conditions को comply कर देते हैं आप, तो electronic document will be considered as primary document. Subsection 1 is declaring electronic document will be considered as a primary document if it is produced before the court after complying the conditions given under subsection 2. मतलब subsection 2 कुछ conditions दे रहा है, उन conditions को आप fulfill कर देते हैं अगर, तो electronic document will be considered as a primary document. तो फिर secondary document ही नहीं है. Primary document है तो it is presumed to be proved. तो subsection 2 की conditions क्या है? चार conditions हैं. Subsection 2 has A, B, C, D. चार conditions दी हुई हैं subsection 2 में, जिनकी compliance आपके electronic document को court के द्वारा primary बना देगा. वो चार conditions क्या हैं? दो conditions A और C. मैं आपको बहुत simplify करके बता रहा हूँ, जिससे आप चाहें तो उसका वैसा चार्ट भी बना सकते हैं. ए और सी टॉक्स अबाउट द डिवाइस, और बी और डी टॉक्स अबाउट द इंफॉर्मेशन, द कंटेंट्स ऑफ दैट डॉक्यूमेंट. सबसेक्शन ए कहता है दैट द डॉक्यूमेंट विच इज प्रोड्यूस्ड before the court must be from the device or the computer in which the information is usually in the normal course of activity stored or processed. मैं फिर से बताता हूं. पहली कंडीशन ये कहती है कि जो इलेक्ट्रॉनिक डॉक्यूमेंट कोर्ट के सामने आप प्रोड्यूस कर रहे हैं, वो डॉक्यूमेंट उस कंप्यूटर से होना चाहिए जिसमें नॉर्मल कोर्स ऑफ बिजनेस में, यूजुअल एक्टिविटी में आप इंफॉर्मेशन फीड करते हैं और स्टोर करते हैं और प्रोसेस करते हैं. मतलब जो डिवाइस है वो डिवाइस आपकी यूजुअल एक्टिविटी का पार्ट होनी चाहिए. वन टाइम यूज किया हुआ डिवाइस अगर है तो वो नहीं चलेगा. मतलब हर एडवोकेट के ऑफिस में जो कंप्यूटर है जिसमें यूजुअल एक्टिविटी में वो ड्राफ्ट्स स्टोर करता है, प्रोसेस करता है, उसका आउटपुट अगर वो कोर्ट के सामने बताता है, ये पहली कंडीशन के साथ, ये यूजुअल कोर्स में एक्टिविटी करने वाले डिवाइस से का आउटपुट है, इट इज स्टोर्ड एंड प्रोसेस्ड इन दिस डिवाइस, पहली कंडीशन. नाउ
jumping to C, A ke baad C, 65 B sub clause 2 sub clause C, ye A tha, C, C mein condition hai, ki wo device properly work karta hai, usme koi gadbadi nahi hui hai, it is normally working, properly working, कुछ गड़बड़ वड़बड़ नहीं है उसमें. और अगर जिस ड्यूरेशन में ये कंटेंट स्टोर और प्रोसेस किया गया है उसमें कभी अगर वो गड़बड़ हुआ भी था और उसको रिपेयर कराया गया है तो भी डेटा अफेक्ट नहीं हुआ है. बात समझ में आ रही? पहला तो सब क्लॉज ए कह रहा है कि यूजुअल कोर्स ऑफ एक्टिविटी में ये डिवाइस यूज होता है. दूसरा कह रहा है ये प्रॉपरली डिवाइस वर्क कर रहा है जिस दौरान ये डेटा फीड किया गया और आउटपुट निकाला गया है उस पूरे ड्यूरेशन में इट वाज वर्किंग प्रॉपरली. इफ इट वाज नॉट वर्किंग प्रॉपरली एंड गॉट रिपेयर्ड तो भी डेटा पर कोई अफेक्ट उसका नहीं हुआ है. ये दो चीजें कंप्लायंस हुई डिवाइस की, ए और सी.